नमस्कार, आप देख रहे हैं केपी न्यूज 24x7। मैं हूं अश्विनी, आपके साथ 9 बजे के बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं अब तक के मुख्य समाचार। श्री जगतगुरु रेणुकाचार्य जयंती 5 मार्च को धूमधाम से मनाई जाएगी। कर्नाटक सरकारी नौकर पेंशनर संघ द्वारा सम्मान कार्यक्रम। कर्नाटक का विकास सर्वोच्च प्राथमिकता, पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा। हम सत्ता विरोधी लहर को दूर करेंगे, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टार का बयान। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस पर फेंके गए पत्थर, 6 खिड़कियां क्षतिग्रस्त। कभी लचर कानून व्यवस्था के लिए जाने जाने वाला उत्तर प्रदेश अब तेजी से तरक्की कर रहा है, पीएम मोदी ने कहा। मनीष सिसोदिया से सीबीआई की पूछताछ जारी, बोले आरोप झूठे, गिरफ्तारी से नहीं डरता। समाचारों का सिलसिला शुरू करते हुए देखते हैं समाचार विस्तार से। पहले देखेंगे स्थानीय समाचार। श्री जगतगुरु रेणुकाचार्य जयंती 5 मार्च को धूमधाम से मनाई जाएगी। आज श्री जगतगुरु रेणुकाचार्य जयंती यजमान उत्सव समिति द्वारा पत्रकारों को बताया गया कि 5 मार्च को पहले शहर के गांधीगंज से एक भव्य रैली निकाली जाएगी। उसके बाद शहर के रंग मंदिर में मंच कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस अवसर पर समिति के अध्यक्ष सूर्यकांत नागमारपल्ली, गौरव अध्यक्ष डॉक्टर चन्नबसप्पा हालरली, वैजनाथ कमठाने सहित अन्य उपस्थित रहे। कैमरामैन कृष्णा का कवरेज। अदर प्रयुक्त प्रयत्न वर्ष राज्य सरकार ಶ್ರೀ ಜಗದ್ಗುರು ರೇಣುಕಾಚಾರ್ಯ ಜಯಂತಿ ಯುಗಮಾನೋತ್ಸವವನ್ನು ಆಚರಣೆ ಮಾಡುವಂಥ ಘೋಷಣೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದೆ ಮತ್ತು ನಾಳೆ ಬರುವಂಥ ಮಾರ್ಚ್ 5ನೇ ತಾರೀಕಿನಂದು ಇಡೀ ರಾಜ್ಯಾದ್ಯಂತವಾಗಿ ಶ್ರೀ ಜಗದ್ಗುರು ರೇಣುಕಾಚಾರ್ಯ ಜಯಂತಿಯನ್ನು ಯುಗಮಾನೋತ್ಸವವನ್ನು ಆಚರಣೆ ಮಾಡುವಂಥ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆಯೂ ಕೂಡ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ತೀವ್ರವಾಗಿರುವಂಥ ಸಿದ್ಧತೆಗಳನ್ನು ನಡೆದುಕೊಂಡು ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾವೆ. ಅಂಥದೇ ಒಂದು ಪೂರ್ವಭಾವಿ ಸಿದ್ಧತೆಯನ್ನು ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲಾ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅದ್ದೂರಿಯಾಗಿ ಮತ್ತು ಅಷ್ಟೇ ಅರ್ಥಪೂರ್ಣವಾಗಿರುವಂಥ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿನೂ ಕೂಡ ಜಗದ್ಗುರು ರೇಣುಕಾದಿ ಪಂಚಾಚಾರ್ಯರ ಜಗದ್ಗುರು ರೇಣುಕಾಚಾರ್ಯರ ಜಯಂತಿ ಯುಗಮಾನೋತ್ಸವವನ್ನು ಆಚರಣೆ ಮಾಡಬೇಕನ್ನುವಂಥ ಒಂದು ಸತ್ಸಂಕಲ್ಪದ ಮೇರೆಗೆ ಎಲ್ಲ ಸಿದ್ಧತೆಗಳನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಇವತ್ತು ನಮಗೆ ಯುಗಮಾನೋತ್ಸವ ಒಂದು ಸೇವಾ ಸಮಿತಿಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ನಮ್ಮ ನಾಡಿನ ಉದಯೋನ್ಮುಖವಾಗಿರುವಂಥ ರಾಜಕಾರಣಿಗಳು ದೇಶಕ್ಕಾಗಿ, ಧರ್ಮಕ್ಕಾಗಿ, ನಾಡಿಗಾಗಿ, ಜಿಲ್ಲೆಗಾಗಿ ಅವಿರತವಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸ್ತಾ ಇರುವಂಥ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಧರ್ಮವಂತರಾಗಿರುವಂಥ ಸನ್ಮಾನ ಶ್ರೀ ಧರ್ಮರತ್ನಾಕರಾಗಿರುವಂಥ ಸನ್ಮಾನ ಶ್ರೀ ಸೂರ್ಯಕಾಂತ ನಾಗಮಾರಪಳ್ಳಿಯವರು ಇದರ ಮುಂದಾಳತ್ವವನ್ನು ವಹಿಸಿಕೊಂಡು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಸಿದ್ಧತೆಗಾಗಿ ತನು ಮನ ಧನಗಳಿಂದ ಅವರ ಸೇವೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಮುಂದೆ ಬಂದಿರುವಂಥದ್ದು ನಮಗೆಲ್ಲ ಒಂದು ಆನೆ ಬಲ ಬಂದಂತಾಗಿದೆ ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇದು ಅತ್ಯಂತ ನ ಭೂತೋ ನ ಭವಿಷ್ಯತ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಈ ವರ್ಷದ ಪ್ರಪ್ರಥಮವಾಗಿರುವಂಥ ಈ ವಿಮಾನೋತ್ಸವವನ್ನು ಆಗ್ತದೆ ಅನ್ನುವಂಥ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯಿಂದ ಈ ಮಾತನ್ನು, ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ಈ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತದೆ. ಜಗದ್ಗುರು ರೇಣುಕಾದಿ ಪಂಚಾಚಾರ್ಯರು, ಜಗದ್ಗುರು ರೇಣುಕಾಚಾರ್ಯರು ಯುಗಪೂರ್ವ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ತ್ರೇತಾಯುಗದಲ್ಲಿ ಅವರು ಕೊಲ್ಲಿಪಾಕಿಯ ಸೋಮೇಶ್ವರ ಮಹಾಲಿಂಗದಲ್ಲಿ ಅವತಾರವನ್ನು ತಾಳಿದರು. ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಅಗಸ್ತ್ಯ ಮಹರ್ಷಿಗೆ, ಕಬ್ಬಲಿಗರಾಗಿರುವಂಥ ಅಗಸ್ತ್ಯ ಮಹರ್ಷಿಗೆ ವೀರಶೈವ ಷಟಸ್ಥಲ ಸಿದ್ಧಾಂತವನ್ನು ಬೋಧನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಮಾನವ ಕುಲಕೋಟಿ ಉದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ವೀರಶೈವ ಧರ್ಮವನ್ನು ಸ್ಥಾಪನೆ ಮಾಡಿದರು ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಶಿವಾಗಮಗಳು ಮತ್ತು ಶ್ರೀ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಶಿಖಾಮಣಿ ಗ್ರಂಥದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲೇಖ ಆಗಿದೆ ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೇವೆ. ಜಗದ್ಗುರು ಪಂಚಪೀಠಗಳ ಬಗ್ಗೆ, ಪಂಚಾಚಾರ್ಯರ ಬಗ್ಗೆ ಬೆಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯದಲ್ಲಿ 2003ರಲ್ಲಿ ನಾವು ಮಾಡಿರುವಂಥ ಸಂಶೋಧನೆ ವ್ಯಾಸಂಗಕ್ಕೆ ಬೆಂಗಳೂರು ಅವತ್ತಿನ ದಿವಸ ನನ್ನ ಬೀದರ ಜನತೆಯಲ್ಲಿ ಕಳಕಳೆ ಕೋರಿಕೆ, ಅವತ್ತು ಗಾಂಧಿಗಂಜಿಂದ ವೈಭವದಿಂದ ಅಲಂಕರಿಸಿ ರಥದ ಮೂಲಕ ನಾವು ಮೆರವಣಿಗೆ ರಂಗಮಂದಿರಿಗೆ ತಗೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀವಿ. ರೇಣುಕಾಚಾರ್ಯ ಜಯಂತಿ ಬರೀ ಒಂದು ಜಾತಿಗೆ, ಒಂದು ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ಸೀಮಿತ ಅಲ್ಲ. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಜಾತಿಯವರು, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಸಮಾಜದವರು ಇದನ್ನು ಭಾಗವಹಿಸಬೇಕು. ಯಾಕಂದರೆ ಜೀವಜಂತುಗಳು, ಜೀವನದ ಬಾಳು ಬದುಕು, ನಾವೆಲ್ಲ ಹೇಗೆ ಬದುಕಬೇಕು, ಹೇಗಿರಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಮಾನವ ಧರ್ಮಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಅವರು ಬಾಳನ್ನು ಬದುಕೋದನ್ನು ತೋರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ತೊ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಬಹುಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಅಲ್ಲಿಂದ ಮೆರವಣಿಗೆ ವಜ್ರಮಣೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಹಾಗೂ ಪ್ರಸಾದ ಕೂಡ ಅವತ್ತು ಒಂದೂವರೆಯಿಂದ 2 ಗಂಟೆವರೆಗೂ ಪ್ರಸಾದ ಕೂಡ ಅಲ್ಲಿ ಇರ್ತದೆ. ಅವತ್ತು ರಂಗಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಸತ್ಪುರುಷರು, ಗುರು ಹಿರಿಯರು ಅವತ್ತು ವೇದಿಕೆಯನ್ನು ಅಲಂಕರಿಸಿ ಧರ್ಮದ ಬಗ್ಗೆ, ಅರ್ಥದ ಬಗ್ಗೆ ತಮ್ಮಗೆಲ್ಲ ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಮಾತನಾಡ್ತಾರೆ. ತಾವು ಬಂದು
देह रोग मनोरोग दूर मतकश है यार इवतु मनोरोग डॉक्टर नम धर्मगुर हाँ आ धर्मगुर बरतार ताव एल्लार बंदी मनसोनु शांति माड्कोंडु सतोषन मूल अर्थ ऐन ना प्रचार हेगे प्रचार धर्म हिरीयर तमेल नोड़े एदर्गडे इले कूतारे इन अनेक अल कूतारे और जवाबदारी धर्म हेगे प्रचार अस्टू हूं हलवर समाजदार अस्टू समाज कर्क बंदी अस्टू समाज कुंडी ना धर्म बे कर्नाटक सरकारी नौकर पेंशनर्स संघ द्वारा शहर के प्रतापनगर में स्थित समुदाय भवन में सम्मान कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस बीच पेंशनर ने कहा कि सरकार द्वारा पिछले 30 से 35 साल से पेंशन में कोई वृद्धि नहीं हुई है, आरोग्य कार्ड की व्यवस्था भी नहीं दी गई और सरकार को पेंशनर पर ध्यान देने की जरूरत है। कैमरामैन कृष्णा का कवरेज। समाज निर्माण आगे विथट युवर कॉन्ट्रिब्यूशन निम्न सैक्रिफाइस कुटुंबी जन अनुकूल आगे ना नोड़े रगपम्मेर पेन्शन के 75 इयर्स 70 इयर्स 80 इयर्स इष्ट फेसिलिटी कमी गए कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयी असोसिएशन कड़ा आगे स्ट्राइक नड़ीतर उन्े तारीख स्ट्राइक हमारे सेवेंथ पे स्केल बे सरकार निर्धार तक सेवेंथ पे स्केल अगर जारी बंद गवर्नमेंट इज गोइंग टू डू दैट ऑटोमेटिक 80 इयर्स एंड अबव अधिकारी 10% ऑटोमेटिक जास्ती बंदे बंद सो इन 4-5 दिन सरकार निर्धार तक कहने विषय गवर्नमेंट एम्प्लॉयी पेंशनर्स ग्रीवेंस अदूट मी ना सदे को दौड़ोन ना अनसिके बे मुझे हंसकोट मी मुदे ग्रीवेंस अनुभवी फस्ट आफ आल अब लेते हैं छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज जो आपको रखती है हर पल बाखबर, देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। नूर एजुकेशन ट्रस्ट बिदर की ओर से चलाए जाने वाला नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज बिदर रिकॉग्नाइज्ड बाय एनसीटीई दिल्ली एंड एफिलिएटेड टू गुलबर्गा यूनिवर्सिटी गुलबर्गा। एडमिशन आर ओपन फॉर द एकेडमिक ईयर 2022-23। विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। बिदर शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज शाहपुर गेट बीदर। फोन नंबर्स 9945283920 8482127। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं समाचार राज्य के अन्य जिलों के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कर्नाटक का विकास केंद्र सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने राज्य को धन के आवंटन की ओर इशारा किया और पिछले विपक्षी शासनों पर धन को डाइवर्ट करने का आरोप लगाया। बीजेपी शासित राज्य में इस साल मई में विधानसभा चुनाव होने की उम्मीद है। उन्होंने कहा एक समय था जब कर्नाटक में सरकार बनने के बाद लोग पैसा डाइवर्ट कर देते थे, आज देश के धन और संसाधन को ईमानदारी से कर्नाटक के विकास के लिए निर्देशित किया जाता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा 2009 से 2014 के बीच केंद्र की यूपीए सरकार ने कर्नाटक को 11,000 करोड़ रुपए आवंटित किए। उन्होंने कहा कि यह आंकड़ा 2019 से अब तक बढ़कर 30,000 करोड़ रुपए हो गया है। क्योंकि सत्तारूढ़ भाजपा राज्य में सत्ता बरकरार रखने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है, पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टार ने कहा कि राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता चुनाव में भाजपा के लिए एक बड़ा कारक होगी। शेट्टार ने कहा कि सरकार के खिलाफ
कुछ सत्ता विरोधी लहर है, लेकिन वे इसे उबरने के लिए आश्वस्त हैं। राज्य में बीजेपी का मजबूत जनाधार है। यहाँ के लोग प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व को पसंद करते हैं। लोकसभा चुनाव में हमने देखा है कि लोग सीधे मोदी को वोट देते हैं और कर्नाटक के लोग हमेशा राष्ट्रीय दलों को पसंद करते हैं। हालांकि हमारे पास क्षेत्रीय दल है। हमारा परिवार जनसंघ में सक्रिय था। करीब 30 से 40 साल पहले जब हम गांव जाते थे तो 10 लोग भी इकट्ठा नहीं होते थे। अब हम पाते हैं कि 200 से 300 युवा सक्रिय रूप से भाजपा के लिए काम कर रहे हैं। हमारे पास ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत और जिला पंचायत सदस्य हैं। जमीन पर पार्टी की मजबूत पकड़ है। जमीनी स्तर पर काम करने वाला हमारा कैडर पार्टी के विकास का कारण है। अब तक हम विधानसभा की 224 सीटों में से 113 के जादुई आंकड़े को पार नहीं कर पाए हैं, लेकिन इस बार हम करेंगे और हमें स्पष्ट बहुमत मिलेगा। बेंगलुरु के पथराव के कारण चेन्नई मैसूर वंदे भारत एक्सप्रेस की 6 खिड़कियां क्षतिग्रस्त हो गयी, जिससे दक्षिण पश्चिम रेलवे को रविवार से उन क्षेत्रों में गश्त बढ़ाने के लिए प्रेरित किया गया जहां ऐसी घटनाओं की सूचना मिली है। यह घटना उस समय हुई जब केआरपुरम रेलवे स्टेशन से बेंगलुरु छावनी की ओर जा रही दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस पर शनिवार रात करीब 10:30 बजे पथराव हुआ, जिससे 6 खिड़कियां क्षतिग्रस्त हो गयी। ट्रेन जो सुबह 5:50 पर MGR चेन्नई स्टेशन से निकली थी, KSR बेंगलुरु में अपने दूसरे पड़ाव के रास्ते में थी। अब वक्त एक और छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें KP न्यूज 24/7। नूर एजुकेशन ट्रस्ट बीदर की ओर से चलाए जाने वाला नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज बीदर, रिकॉग्नाइज्ड बाय NCTE दिल्ली एंड एफिलिएटेड टू गुलबर्गा यूनिवर्सिटी गुलबर्गा। एडमिशन आर ओपन फॉर द एकेडमिक ईयर 2022-23। विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। बीदर शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज, शाहपुर गेट बीदर। फोन नंबर्स 9945283920, 8482127। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। देखते हैं देश के अन्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की सराहना करते हुए कहा कि एक समय था जब उत्तर प्रदेश माफियाओं और ध्वस्त कानून व्यवस्था की वजह से जाना जाता था, लेकिन आज इसकी पहचान बेहतर कानून व्यवस्था और तेज गति से विकास की ओर अग्रसर राज्य के रूप में होती है। उन्होंने यह भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार ने लोगों में सुरक्षा की भावना को मजबूत किया है। उत्तर प्रदेश में चयनित 9,055 पुलिस उप निरीक्षकों, प्रादेशिक सशस्त्र बल PSC के प्लाटून कमांडर और अग्निशमन अधिकारियों को लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा बांटे जा रहे नियुक्ति पत्र समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक वीडियो संदेश के माध्यम से कहा, एक समय था जब उत्तर प्रदेश माफियाओं और ध्वस्त कानून व्यवस्था की वजह से जाना जाता था, लेकिन आज इसकी पहचान बेहतर कानून व्यवस्था और तेजी से विकास कर रहे राज्य के रूप में होती है। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री का रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो संदेश सुनाया गया, जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक और वित्त मंत्री सुरेश खन्ना एवं अन्य ने हिस्सा लिया। मोदी ने कहा कि यह अवसर 9,000 से अधिक परिवारों के चेहरे पर खुशी लेकर आया है और कहा कि इस नई भर्ती से राज्य पुलिस बल और मजबूत होगा। मोदी ने कहा, मुझे बताया गया कि 2017 से जब से भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार आई है, अब तक उत्तर प्रदेश पुलिस में 1.5 लाख से ज्यादा नई नियुक्तियां हुई हैं, यानी भाजपा के शासन में रोजगार और सुरक्षा दोनों में बढ़ोतरी हुई है। शराब नीति मामले में दिल्ली के डिप्टी CM मनीष सिसोदिया पूछताछ के लिए CBI के सामने पेश हुए। पूछताछ से पहले मनीष सिसोदिया राजघाट पहुंचे थे। राजघाट पहुंचने पर उन्होंने कहा कि मैं यहां बापू का आशीर्वाद लेने आया हूं। इसके बाद सिसोदिया अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर लगे आरोप छूटे हैं और मैं जेल जाने से नहीं डरता। शनिवार को आप नेता आतिशी ने कहा था कि मनीष सिसोदिया CBI मुख्यालय जाएंगे और जांच में पूरा सहयोग करेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि BJP आज तक 1 रुपए का भी भ्रष्टाचार साबित नहीं कर पाई है। इससे पहले शुक्रवार को केजरीवाल ने कहा था कि CBI मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार कर लेगी।
आसान से शब्दों और छोटे छोटे जुमलों में बहुत बड़ी बात कह देना जावेद अख्तर का अंदाज रहा है। उनका लेखन किसी परिचय का मोहताज नहीं है। हाल ही में पड़ोसी मुल्क में कही गई उनकी एक जरा सी बात ने तूफान खड़ा कर दिया है और जावेद अख्तर का कहना है कि उन्हें खुद नहीं पता था कि उन्होंने कोई इतनी बड़ी बात कह दी है। दरअसल वह फैज फेस्टिवल में शिरकत करने पाकिस्तान में लाहौर गए थे और वहां बातचीत के दौरान उनसे कहा गया कि भारत के कलाकारों को पाकिस्तान में जितना प्यार और अपनापन मिलता है, पाकिस्तान के कलाकारों को भारत में उस तरह से नहीं अपनाया जाता। इस पर जावेद अख्तर ने अपने अंदाज में जवाब दिया कि मुंबई पर आतंकी हमला करने वाले लोग अभी भी आपके मुल्क में घूम रहे हैं और अगर इस बात को लेकर आम हिंदुस्तानी के दिल में शिकायत है तो आपको इसका बुरा नहीं मानना चाहिए। जावेद अख्तर की बात को पाकिस्तानियों ने दिल पर ले लिया और बुरा मान गए। दिलचस्प बात यह रही कि जावेद अख्तर के इस बयान पर वहां मौजूद लोगों ने उस वक्त तो तालियां बजाई लेकिन फिर नाराज हो गए और कुछ लोगों ने यहां तक कह डाला कि जावेद अख्तर को पाकिस्तान का वीजा नहीं दिया जाना था। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने रविवार को 85वें महाधिवेशन में कहा कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर लोगों को भारतीय जनता पार्टी के विरोधी सभी पार्टियों से एकजुट होकर लड़ने की उम्मीद है लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीद कांग्रेस से है। प्रियंका ने कांग्रेस संगठन की मजबूती के लिए सभी से मिलकर काम करने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा कि सिर्फ कागजों में संगठन पर काम नहीं होना चाहिए बल्कि यह जमीन पर दिखना चाहिए। प्रियंका गांधी ने कहा चुनाव में एक साल बचे हैं, जितनी पार्टियां हैं जिनकी विचारधारा भाजपा के विपरीत है उनसे उम्मीद है कि एकजुट होकर लड़े लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीद कांग्रेस से है। उन्होंने कहा कि संगठन को लेकर कई चुनौतियां हैं जिनसे निपटना है और गांव-गांव तक जाकर लोगों से मिलना होगा। उन्होंने कार्यकर्ताओं से कहा कि पार्टी का संदेश और सरकार की विफलताओं को लोगों तक पहुंचाए। चुनाव के दौरान ऐसे मुद्दे उठाए जाते हैं जिससे जनता को कोई मतलब नहीं होता है। रोजगार, युवा, महंगाई आदि मुद्दों पर चुनाव लड़े जाने चाहिए। किस प्रकार से विकास होगा ये हमारी राजनीति होनी चाहिए। अब समाचार विदेश के। तुर्की के बाद अब जापान में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। बताया जा रहा है कि जापान के होकाइडो में अब से थोड़ी देर पहले 6.1 तीव्रता का भूकंप आया। हालांकि इसके बाद सुनामी की कोई चेतावनी नहीं है जबकि आज ही तुर्की में कुछ घंटे पहले फिर से 5.5 तीव्रता का भूकंप आया था। इसके बाद जापान में आए भूकंप से हलचल मच गई। गत एक माह के दौरान तुर्की, सीरिया, कजाकिस्तान और जापान समेत कई देशों में भूकंप आ चुका है। यह किसी बड़े खतरे का संकेत माना जा रहा है। फिलहाल इस भूकंप से अभी तक किसी तरह के नुकसान की जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। अमेरिकी भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण और जापान मौसम विज्ञान एजेंसी ने कहा कि शनिवार रात उत्तरी जापान के होकाइडो में 6.1 तीव्रता का भूकंप आया। इसके बाद कुशीरो और नेमुरो के तटीय शहर हिल उठे। हालांकि तटीय शहरों को हिला देने वाले अपतटीय भूकंप के बाद सुनामी की कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है। प्रमुख जापानी मीडिया आउटलेट्स के अनुसार अब तक इस भूकंप से हुई क्षति या किसी के घायल होने की कोई तत्काल कोई रिपोर्ट नहीं आई है। यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने युद्ध के एक वर्ष पूरे होने के अगले दिन ट्वीट करके रूस की हार का दावा किया है। उन्होंने कहा है कि युद्ध के एक वर्ष हो चुके हैं मगर यूक्रेन रूस की विशाल सेना से लड़ता रहा है। यूक्रेनी सैनिक आगे भी जंग करते रहेंगे। जेलेंस्की ने कहा कि रूस ने यूक्रेन पर आतंकी हमला किया है। वह 2022 फरवरी से लगातार यूक्रेन पर हमले कर रहे हैं मगर यह साल उनके लिए शुभ नहीं होगा। जेलेंस्की ने कहा कि इस वर्ष रूस को हार का सामना करना पड़ सकता है। एक नज़र फिल्मों के समाचारों पर। ऋतिक रोशन के साथ जल्द ही फिल्म में नजर आ सकते हैं मोहसिन खान, पोस्ट कर दी हिंट। अब समाचार खेल जगत के। भारत में नहीं होना चाहिए उप कप्तान, खराब प्रदर्शन के लिए रवि शास्त्री ने राहुल को लगाई ललताड़। आखिर में समाचार बाजार के। 10 लाख से कम में तहलका मचाएगी एमजी की छोटू ईवी एयर। फिर से एक नज़र आज की सुर्खियों पर। श्री जगतगुरु रेणुकाचार्य जयंती 5 मार्च को धूमधाम से मनाई जाएगी। कर्नाटक सरकारी नौकर पेंशनर संघ द्वारा सम्मान कार्यक्रम। कर्नाटक का विकास सर्वोच्च प्राथमिकता, पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा। हम सत्ता विरोधी लहर को दूर करेंगे, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टार का बयान। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस पर फेंके गए पत्थर, 6 खिड़कियां क्षतिग्रस्त। कभी लचर कानून व्यवस्था के लिए जाने जाने वाला उत्तर प्रदेश अब तेजी से तरक्की कर रहा है, पीएम मोदी ने कहा। मनीष सिसोदिया से सीबीआई की पूछताछ जारी, बोले आरोप झूठे, गिरफ्तारी से नहीं डरता। केपी न्यूज के 9 बजे के बुलेटिन में आज इतना ही। देखते रहिए केपी न्यूज 24/7। धन्यवाद।